हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं। और आज भी हम आप लोगों का रिक्वेस्टेड वीडियो लेके आए हैं, क्योंकि हम सोचते तो है कि रिक्वेस्टेड वीडियो जो है उसके ऊपर वीडियो बनाए, पर चैलेंजिंग वीडियो हम नहीं बनाना चाहते हैं। पर आप लोगों का इतना ज़्यादा रिक्वेस्ट आता है कि हम क्या बोले, तो हमने सोचा कि चलो एक मतलब ब्लॉग तो हम डालते हैं, वो भी आप लोग देखें। और उसके बीच बीच हम कभी कभी ऐसे चैलेंजिंग वीडियो डालते रहेंगे, क्योंकि मेरा जो सब्सक्राइबर्स है सभी मिलजुल के है। तो मतलब चैलेंजिंग वीडियो जैसे कि मैंने डाला था, तो इसलिए चैलेंजिंग वीडियो से भी बहुत सारे सब्सक्राइबर आए हैं। और ब्लॉग से अदर सभी जगह से आते हैं सब्सक्राइबर, तो सबके लिए तो हम कोशिश करेंगे कि सबका जो है मेरा वीडियो देख के अच्छा लगे। तो आप लोगों के रिक्वेस्ट के लिए ही हम फिर से एक चैलेंजिंग वीडियो लेके आए हैं। और थंबनेल देख के आप लोग समझ गए होंगे कि हमने किस तरह का चैलेंजिंग वीडियो आज बनाएंगे, हम मतलब बनाने के लिए सोचे हैं। तो आज हम बनाएंगे स्ट्रेचिंग चैलेंज के ऊपर। पर ये ना कभी कभी बीच मतलब महीने में 2-3 ऐसे करके हम चैलेंजिंग वीडियो डालेंगे, उसके बाद व्लॉग। और जब भी चैलेंजिंग वीडियो बनाएंगे, क्योंकि हमारा जो सारे सब्सक्राइबर है वो बहुत सारे हैं कि बंगाली नहीं समझते हैं, तो इसलिए उन लोगों के लिए हम हिंदी में बनाएंगे चैलेंजिंग वीडियो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्ट्रेचिंग चैलेंज आज करेंगे, तो इसके लिए हमने पेपर के टुकड़ा जो है इसको ले लिया है, और हम अब इसको फोल्ड करेंगे। ठीक है, ऐसे कर लिया है। फिर इसके बाद हम अभी करेंगे, देखते हैं कितना कर पाते हैं। ठीक है, बहुत दिन नहीं किया है तो पता नहीं। एक हो गया आसानी से। टू। और पसीना देखो, फैन ऑफ करके मैंने वीडियो बनाने के लिए बैठे हैं। थ्री। 4। और 4 मतलब 4 होके ही स्टॉप हो गया है।
नहीं हो रहा है। और तो आज हम मतलब 4 तक ही कर पाए हैं, बहुत दिन नहीं किया है ना, तो नहीं हो रहा है। तो चलिए आज का ये स्विचिंग चैलेंज का वीडियो हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट टाइम फिर से लेके आएंगे एक चैलेंजिंग वीडियो, तो आप लोग जल्दी से कमेंट करते रहिएगा कि किस तरह का वीडियो आप लोग देखना चाहते हो, कौन कौन सा चैलेंज करना है। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। तो बाय।